Today topic is basic block and flow graph. It is the part of unit 5th. Now we have to discuss about the basic block and flow graph. इस लेक्चर के बाद मैं क्या करूंगा कि आप लोगों को एक असाइनमेंट शेयर करूंगा. इस लेक्चर को देखने के बाद यू हैव टू सॉल्व दैट असाइनमेंट. तो लेट वी हैव टू स्टार्ट. व्हाट इज द बेसिक ब्लॉक? फर्स्ट वी हैव टू डिस्कस अबाउट द बेसिक ब्लॉक, देन फ्लो ग्राफ. फर्स्ट वी हैव टू डिफाइन व्हाट इज द बेसिक ब्लॉक. बेसिक ब्लॉक इज अ सेट ऑफ स्टेटमेंट दैट ऑलवेज एग्जीक्यूटेड इन सीक्वेंस वन आफ्टर अनदर. इट मींस व्हाट इज द बेसिक ब्लॉक? Basic block is a setup statement. It means that contains some statements, some three index statement that execute one by one. It means first statement executed, then second, then third statement. For example, suppose we have an expression. This is an expression. We have to convert this expression into three underscore. We have to convert this expression into three underscore. This is the corresponding three underscore of this expression. Then we have to put it. All these three address statement in a single block. Then these statement 1, 2, 3, these statement become the basic block. That is called the basic block. The basic property of basic block is that the statements are executed sequentially. It means first statement 1 will be executed, then after that statement 2 will be executed, then after that statement 3 will be executed. That's why it is known as basic block. That is start with 1 and exit with 3. This is the basic block. There are some other properties also in the basic block. What is that property? We have to discuss. First property is jo basic block hote hain, that does not contain jump statement. It means agar koi bhi basic block hai uske andar jump statement nahi ho sakta hai. जंप स्टेटमेंट कहाँ हो सकता है? सबसे लास्ट में हो सकता है, बीच में कहीं भी नहीं हो सकता है. सपोज फॉर एग्जांपल यहाँ स्टेटमेंट 1 और 2 के बाद कोई भी जंप स्टेटमेंट लाइक गो टू लिखा हुआ है या फिर स्विच लिखा हुआ है, तो देन इसको हम लोग वी कैन नॉट से दैट दिस इज द बेसिक ब्लॉक बिकॉज दैट इज वायलेट द प्रॉपर्टी ऑफ द बेसिक ब्लॉक. सेकेंड प्रॉपर्टी इज दैट देयर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ ब्रांचिंग आर गेटिंग हाल्ट इन द मिडिल. सेकेंड प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर बेसिक ब्लॉक एक बार एग्जीक्यूशन करना स्टार्ट होगा, इट मीन्स कि ये आफ्टर एग्जीक्यूट स्टार्ट यहाँ से करेगा और एग्जिट करने के बाद ही ये स्टॉप होगा. और बीच में कहीं से हम लोग ब्रांचिंग, इट मीन्स फ्लो यहाँ से हम लोग नहीं फ्लो करा सकते हैं या फिर हम लोग फ्लो यहाँ से फ्लो नहीं करा सकते हैं, तो और फिर इसको हम लोग बीच में कहीं स्टॉप भी नहीं कर सकते हैं. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड बेसिक ब्लॉक. दिस इज द सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी ऑफ द बेसिक ब्लॉक. थर्ड प्रॉपर्टी ऑल द स्टेटमेंट execute in same order they appear. It means जितने भी statement होंगे वो सभी जिस order में लिखे होंगे उसी order में execute होंगे. जैसे अगर मान लो ये order लिखा 1, 2, 3, तो पहले 1 होगा, then 2 होगा, then 3rd तीसरा execute होगा. ऐसा नहीं हो सकता पहले 1 execute करेगा then 3 execute करेगा. तो these are the some properties that is that definitely we have to know in the basic block. This is an example. I have discussed with this. This is example of basic. Now I am taking another example and find out what is, which is why this is not a basic block. Let's suppose an expression. This is an expression. If a less than b, then 1 else 0. If we convert this expression into 3 underscore, so the iska 3 underscore ye hoga. 1, 2, 3, 4, 5 jo statement likhe hain, ye sab 3 underscore honge. Aur humne inko ek basic block mein put karne ki koshish kiya hai. तो क्या ये बेसिक ब्लॉक होगा? इसका आंसर होगा नो. क्यों? क्योंकि देखो स्टेटमेंट 1 के बाद क्या लिखा हुआ, गो टू 4. इट मींस 1 के बाद क्या एग्जीक्यूट करेगा, 4 अकॉर्डिंग टू दिस स्टेटमेंट. और बेसिक ब्लॉक क्या होता है कि 1 के बाद 2 एग्जीक्यूट होना चाहिए, देन 3 एग्जीक्यूट होना चाहिए, देन 4. वी कैन नॉट स्किप बिटवीन, जो अगर बीच के दो स्टेटमेंट है इनको हम स्किप नहीं कर सकते. अगर ऐसा किसी बेसिक ब्लॉक के अंदर होता है तो दैट वायलेट्स द प्रॉपर्टी ऑफ बेसिक ब्लॉक, और ये फिर बेसिक ब्लॉक नहीं होगा. नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कि अगर हमको मान लो, लेट सपोज वी हैव सम 3 underscore, हमारे पास ढेर सारा 3 underscore है, तो कैसे हम उसको बेसिक ब्लॉक में ट्रांसफॉर्म करेंगे? व्हाट इज द मेथड टू ट्रांसफॉर्म 3 underscore इनटू बेसिक ब्लॉक? एक्चुअली दैट
इट इज यूज इन कोड ऑप्टिमाइजेशन. जब हम लोग कोड ऑप्टिमाइजेशन की बात करेंगे तो वहां पे ये प्रॉपर्टी हमें यूज होगी. दैट्स व्हाई इसको मैं एक सेपरेट लेक्चर में डिस्कस कर रहा हूँ. अभी आपको इतना समझना है कि अगर आपको सीक्वेंस ऑफ थ्री एड्रेस कोड गिवन है तो कैसे हम उस सीक्वेंस ऑफ थ्री एड्रेस कोड को बेसिक ब्लॉक में कन्वर्ट करेंगे. तो बेसिक ब्लॉक में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास दो मैकेनिज्म होता है, दो रूल होता है, दो प्रोसीजर होता है. पहला होता है कि हम लोग लीडर्स डिटरमाइन करते हैं और दूसरा उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, बेसिक ब्लॉक डिटरमाइन करते हैं. अगर आप लीडर डिटरमाइन कर लिए तो यू आर एबल टू कन्वर्ट दैट थ्री एड्रेस कोड इनटू बेसिक ब्लॉक. तो व्हाट आर द रूल्स टू डिटरमाइन अ लीडर, नाउ वी हैव टू डिस्कस थरोली. फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, फर्स्ट रूल क्या होता है. लेट सपोज अगर हमारे पास कई थ्री एड्रेस कोड है, वन से लेकर मान लो ये वन है, वन से लेकर हमारे पास टू एंड थ्री एंड सो ऑन सो ऑन एंड ये टेन तक थ्री एड्रेस कोड है. तो ये ऑलवेज याद रखना हमेशा कि जो पहला स्टेटमेंट होता है वो ऑलवेज लीडर होता है. दिस इज द फर्स्ट रूल कि किसी भी थ्री एड्रेस कोड का जो फर्स्ट स्टेटमेंट होता है वो ऑलवेज लीडर होता है. दिस इज द फर्स्ट रूल, ये हमेशा इसको आपको याद रखना है. सेकेंड रूल क्या होता है कि मान लो इसके बीच में कोई भी कंडीशनल हो या फिर अनकंडीशनल गो टू लगा हो तो गो टू क्या करेगा, गो टू कहीं पे अपने कंट्रोल को सेंड करेगा, कहीं पे कंट्रोल को थ्रो करेगा. तो याद रखना हमेशा कि किसी भी कंडीशनल या फिर अनकंडीशनल गो टू स्टेटमेंट का टारगेट जो होता है वो क्या होता है, एक लीडर होता है. फॉर एग्जांपल अगर मान लो क्या है, गो टू यहाँ पे लिखा हुआ है गो टू और ये हमने लिख दिया टू, ये कहीं बीच में लिखा है मान लो नाइन्थ स्टेटमेंट लिखा हुआ है. इसका मतलब गो टू कहाँ जा रहा है, स्टेटमेंट टू. तो जिसपे जिसको ये टारगेट कर रहा है गो टू वो स्टेटमेंट क्या होता है, लीडर होता है. अब ये जो गो टू है अदर कंडीशनल हो सकता है या फिर अनकंडीशनल हो सकता है, दोनों किसी भी तरीके हो, लेकिन इसका जो भी टारगेट स्टेटमेंट होगा वो हमेशा क्या होगा, लीडर होगा. तीसरा स्टेटमेंट क्या होता है कि गो टू के बाद जो ये गो टू है इसके बाद कोई भी स्टेटमेंट होगा, अगर नहीं होगा तो कोई बात ही नहीं, अगर इसके बाद कोई भी स्टेटमेंट होगा इस कंडीशनल या फिर अनकंडीशनल गो टू के बाद जो स्टेटमेंट होता है वो भी क्या होता है, एक लीडर होता है. फॉर एग्जाम्पल 1, 2, 3, 4 एंड 10 स्टेटमेंट लिखा है, यहाँ पे 9th पे गो टू लिखा हुआ है, गो टू 2, इसका मतलब सेकेंड प्रॉपर्टी से गो टू 2 मतलब सेकेंड वाला क्या हो जाएगा, लीडर हो जाएगा. और गो टू के बाद जो स्टेटमेंट है कौन सा है, 10, तो ये भी क्या होगा, एक लीडर होगा. तो इस वे से हम लोग वी आर एबल टू फाइंड आउट दी लीडर्स को हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं. और ये बात हमेशा याद रखना, किसी भी थ्री एड्रेस कोड में जितने लीडर्स होंगे उतने ही बेसिक ब्लॉक बनेंगे. अगर मान लो आप इन तीन रूल को लगा के 3 लीडर्स फाइंड आउट करते हो, इसका मतलब उस 3 एड्रेस कोड में 3 बेसिक ब्लॉक बनेंगे. तो सेकेंड रूल यही होता है. सेकेंड रूल क्या होता है, डिटरमाइनिंग बेसिक ब्लॉक. बेसिक ब्लॉक कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं कि जितने लीडर्स होंगे उतने बेसिक ब्लॉक बनेंगे. और सेकेंड दिस इज द फर्स्ट प्रॉपर्टी टू डिटरमाइन बेसिक ब्लॉक. और दूसरा रूल क्या होता है, दूसरा रूल ये होता है कि अगर मान लो एक बेसिक ब्लॉक स्टार्ट होता है, लेट सपोज स्टेटमेंट 1 है, 2 है, 3 है, 4 है एंड 5 है. लेट सपोज ये फर्स्ट स्टेटमेंट इज लीडर एंड इधर जो है ये फोर्थ स्टेटमेंट इज लीडर. इट मीन्स जो पहला वाला लीडर होगा, पहले से लेकर दूसरे लीडर के बीच में जो स्टेटमेंट होंगे वो सारे फर्स्ट एक बेसिक ब्लॉक में होंगे. ऐसे ही जो दूसरा लीडर होगा उसके बाद से कब तक, जब तक आपको तीसरा लीडर न मिल जाए, वो सब क्या होंगे, दूसरे बेसिक ब्लॉक होंगे. दैट इज द प्रॉपर्टी, दैट इज द रूल टू डिटरमाइन बेसिक ब्लॉक. फॉर एग्जाम्पल एक हम लोग एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं. फॉर एग्जाम्पल ये एक 3 एड्रेस कोड दिया है, इसमें कितने है, 11 स्टेटमेंट्स है. तो हमें क्या करना है, देखिए क्वेश्चन क्या है, कंप्यूट द बेसिक ब्लॉक फॉर द गिवन 3 एड्रेस स्टेटमेंट. तो हमें बेसिक ब्लॉक बनाना, ये एग्जाम में डायरेक्ट आता है. अगर कोड ऑप्टिमाइज करना होता है तो हमें क्या करना होता है, वी हैव टू फाइंड आउट फर्स्ट बेसिक ब्लॉक, देन उसके बाद हम लोग ऑप्टिमाइज करते हैं. तो जो कोड ऑप्टिमाइजेशन का फर्स्ट पार्ट ये है, बेसिक ब्लॉक है. इसमें हमें क्या करना है, बेसिक ब्लॉक को फाइंड आउट करना है. तो इसमें लेट वी हैव टू सी हाउ मेनी स्टेटमेंट्स आर देयर, देयर आर 11 स्टेटमेंट. तो वी हैव टू फाइंड आउट फर्स्ट बेसिक ब्लॉक को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग फर्स्ट क्या करेंगे, फर्स्ट हम लोग लीडर फाइंड आउट करेंगे. अब लीडर कैसे फाइंड आउट करें, मैंने भी बताया था क्या होता है. सबसे पहला स्टेटमेंट, पहला रूल क्या होता है कि ऑलवेज याद रखना जो फर्स्ट स्टेटमेंट होता है वो लीडर होता है. मतलब इसमें कुछ सोचना ही नहीं है, फर्स्ट स्टेटमेंट विल बी ऑलवेज लीडर. इसके बाद हम लोग क्या फाइंड आउट करें कि कोई भी कंडीशनल या गो टू कंडीशन, जो गो टू है इधर वो कंडीशनल हो या फिर अनकंडीशनल, उसका टारगेट स्टेटमेंट भी क्या होता है, लीडर होता है. देखिए बीच में कहीं गो टू है नहीं है, गो टू कहाँ पे है, सबसे लास्ट में है. तो इस गो टू, ये गो टू कैसा है, ये कंडीशनल गो टू है,
इसका टारगेट कौन सा है, गो टू फाइव लिखा हुआ, इट मींस जो फिफ्थ स्टेटमेंट है ये भी क्या होगा, एक लीडर होगा। सेकंड प्रॉपर्टी लीडर फाइंड आउट कर लिया। अभी तक इसमें हमने दो लीडर फाइंड आउट किए, पहला कि पहला कोई भी स्टेटमेंट होता है वो लीडर होता है, दूसरा कंडीशनल या फिर अनकंडीशनल गो टू का टारगेट भी क्या होता है, एक लीडर होता है। अगर मान लो 11th स्टेटमेंट पर कोई दूसरा अगर मान लो स्टेटमेंट गिवन होता, लेट सपोज 12 एक स्टेटमेंट होता है यहाँ पे, 3 अंडरस्कोर होता, तो गो टू के बाद वाला स्टेटमेंट भी, गो टू के बाद वाला जो स्टेटमेंट होता है वो भी क्या होता है, एक लीडर होता है। लेकिन इसमें यहाँ पे दो ही होंगे, तो दैट्स व्हाई इसमें कितने लीडर होंगे, इसमें दो लीडर होंगे। एक पहला स्टेटमेंट क्या होगा, दैट इज द लीडर होगा, और एक फिफ्थ स्टेटमेंट जो होगा ये भी क्या होगा, लीडर होगा। अब हमें क्या करना है, इसके बाद लीडर फाइंड आउट करने के बाद वी हैव टू फाइंड आउट बेसिक ब्लॉक्स। तो अभी मैंने क्या प्रॉपर्टी बताई थी, जितने बेसिक जितने लीडर होंगे उतने बेसिक ब्लॉक होंगे, इट मींस इस कोड से हम दो बेसिक ब्लॉक बना सकते हैं। पहला बेसिक ब्लॉक देखो कहां से क्या होगा, देखो फर्स्ट लीडर फाइंड आउट करो और सेकंड लीडर के बीच में जो स्टेटमेंट होंगे दो लीडर के बीच में, तो देखो ये पहला लीडर हो गया, टू थ्री एंड फोर ये सब क्या होंगे, ये लीडर वन के साथ एसोसिएटेड होंगे। एग्जैक्टली ऐसे फिफ्थ लीडर हो गया, इसके साथ क्या है, 6 7 8 9 10 11, तो ये सब किसके साथ एसोसिएटेड है, फिफ्थ के साथ, फिफ्थ लीडर के साथ, फिफ्थ स्टेटमेंट वाले लीडर के साथ एसोसिएटेड है, तो ये क्या हो जाएंगे, दूसरे ब्लॉक में जाएंगे। अगर मान लो इसके बाद 12th भी लीडर होता तो तीसरे बेसिक ब्लॉक 12th एंड ऑनवर्ड जितने स्टेटमेंट होते, जितने 3 अंडरस्कोर होते हैं वो सभी क्या होते, एक बेसिक ब्लॉक में होते। तो यहाँ पे कितने बेसिक ब्लॉक बनेंगे, यहाँ पे देखिए दो बेसिक ब्लॉक बनेंगे। पहला क्या होगा, ये दिस इज द फर्स्ट बेसिक ब्लॉक एंड सेकेंड वन विद द दिस इज द सेकेंड बेसिक ब्लॉक। पहले वाले में क्या क्या आएगा, कौन कौन से स्टेटमेंट, कौन कौन से 3 अंडरस्कोर आएंगे, ये 1 आएगा, 1 से लेकर कहां तक, 1 2 3 एंड ये 4। अब 4 क्यों, 4 तक हो जाएगा, 5th क्यों नहीं आया, क्योंकि 5th एक खुद एक लीडर है। अब अगर कोई लीडर होगा तो उसका अपना खुद का बेसिक ब्लॉक होगा, तो जो बेसिक ब्लॉक दूसरा होगा इसमें 5 से लेकर कहां तक आएगा, 11 तक आएगा। दीज आर दी, तो इस 3 अंडरस्कोर से वी आर एबल टू फाइंड आउट टू बेसिक ब्लॉक्स। तो इसका सलूशन ये आगे की मैंने देखी, ये मैंने वही बताया था, फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगा, एक लीडर होगा, इसके साथ जो है इस लीडर के साथ 3 स्टेटमेंट एसोसिएटेड है, इसके बाद 5th स्टेटमेंट क्या है, एक लीडर है, तो दीज आर दी, तो इस कोड से हमें दो बेसिक ब्लॉक मिलेंगे। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, नेक्स्ट वी हैव टू फाइंड आउट दी फ्लो ग्राफ, जो ये 3 अंडरस्कोर गिवन है ये इनका फ्लो ऑफ कंट्रोल, मतलब इट मींस एग्जीक्यूशन कैसे होगा, किस ऑर्डर में होगा। तो बेसिक ब्लॉक बार हमें क्या फाइंड आउट करना होता है, वी हैव टू डिफाइन फ्लो ग्राफ, या वी हैव टू फाइंड आउट फ्लो ग्राफ ऑफ दिस बेसिक ब्लॉक। तो वी हैव टू डिसाइड व्हाट इज द, वी हैव टू डिफाइन व्हाट इज फ्लो ग्राफ। फ्लो ग्राफ होता क्या पहले समझते हैं, तो ये क्या होता है, डायरेक्टेड ग्राफ होता है, जिसमें हम लोग करते क्या है कि फ्लो ऑफ कंट्रोल इंफॉर्मेशन को शो करते हैं। बेसिक ब्लॉक क्या होता है, एक टाइप का डायरेक्टेड ग्राफ होता है जो बेसिक ब्लॉक के फ्लो ऑफ कंट्रोल को रिप्रेजेंट करता है। इट मींस जैसे मान लो ये बेसिक ब्लॉक B1 है, और लेट सपोज बेसिक ब्लॉक ये दूसरा बेसिक ब्लॉक B2 है, तो इसका मतलब क्या होगा, फ्लो ग्राफ का मतलब क्या हो गया कि पहले B1 एग्जीक्यूट करेगा या फिर B2, या फिर B2 के एग्जीक्यूट करने में फ्लो ऑफ कंट्रोल कहाँ जाएगा, पहले B1 के बाद B2 पे जाएगा। तो जो भी पॉसिबिलिटी हो सकती है वो हम लोग फाइंड आउट करते हैं किसके थ्रू, फ्लो ग्राफ में। अब फ्लो ग्राफ में जितने बेसिक ब्लॉक होते हैं उनको हम लोग एक नोड अज्यूम करते हैं। मान लो बेसिक ब्लॉक इसमें, इस क्वेश्चन में दो बेसिक ब्लॉक है, तो इस फ्लो ग्राफ में क्या होंगे, दो नोड होंगे, पहला B1 नोड हो जाएगा और दूसरा B2 नोड हो गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग डिटरमाइन कैसे करेंगे, तो यहाँ देखते हैं कि ये स्टेटमेंट ये 1 2 3 एंड 4 को एग्जीक्यूट करने के बाद फ्लो ऑफ कंट्रोल कहाँ जाना चाहिए, ये कहाँ पे जाएगा, दैट ये 5th में ही जाएगा। तो दैट बिकम दी ये, तो इसमें क्या हो जाएगा, एक फ्लो ग्राफ कहाँ से हो जाएगा, B1 से, B1 एक नोड हो जाएगा, B2 जाएगा। अब इसके बाद B2 को आप चेक करते हैं हम लोग, देखिए B2 में क्या है, ये B2 क्या कर रहा है, 11th स्टेटमेंट, इफ आई लेस देन 20 तो कहाँ जाएगा, गो टू, यहाँ पे 5 लिखा था न्यूमेरिकल ना, तो 5 किस में है, बेसिक ब्लॉक B2 में, दैट्स व्हाई वी हैव टू राइट हियर B2, वी कैन नॉट राइट हियर 5। तो देखिए इसके बाद जब ये यहाँ पे करने से ये कहाँ पे जाएगा, अगेन B2 में, तो देखिए एक एरो बना दिया है, दिस वन, ये कहाँ पे जाएगा, अगेन ये B2 में जाएगा। तो दैट बिकम द फ्लो ग्राफ, इसी को हम लोग बोलते हैं फ्लो ग्राफ। तो ये जो है कोड ऑप्टिमाइजेशन में इसका यूज होता है। तो अगर आपको ये समझ में आता है तो मैं अभी असाइनमेंट शेयर करूंगा, यू मस्ट सॉल्व दी असाइनमेंट, देन इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कैसे हम लोग कोड को ऑप्टिमाइज करते हैं। अगर कोई फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो
आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे सकते हो, मैं उसको सॉल्व करूंगा, आपको आपकी क्वेरी को सॉल्व करूंगा, एंड थैंक यू.